हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MIT नॉलेज पॉइंट में। जैसा कि आज हम आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि SSC CGL टियर फर्स्ट का जो एडमिट कार्ड दिया है 2019 वाला, उसके बारे में आज बताएंगे। तो उससे पता चलेगा कि आप लोगों का सेंटर कहाँ हुआ है। तो देखते रहिए हमारे चैनल को। सबसे पहले आप लोगों को क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है। क्रोम ब्राउज़र खोलने के बाद से यहाँ पर टाइप करना है सरकारी रिजल्ट.com। इसके बाद ऐसा इंटरफेस खुलेगा। उसके बाद आ जाना है आप लोगों को। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर SSC CGL 2019 टियर फर्स्ट एडमिट कार्ड, इस पर क्लिक करना है आपको। इस पर क्लिक करने के बाद एक ऐसा इंटरफेस खुलेगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है डाउनलोड एडमिट कार्ड। जो देखिए मतलब कि जो इंडिया के है वो मतलब CR रीजन पर क्लिक करेंगे। जो इंडिया से बाहर मतलब अदर का है वो अदर रीजन सिलेक्ट करेंगे। चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पर आ जाता है ऐसा इंटरफेस। आने के बाद आप इसमें जो है मतलब फॉर ऑनलाइन एप्लीकेशन अप्लाई के नीचे देखिए, या तो रजिस्ट्रेशन ID से आप कर सकते हैं, या आप जो है रोल नंबर से कर दो। रोल नंबर तो आपके पास होगा नहीं, या नाम से सर्च कर सकते हैं यहाँ। तो चलिए हम रजिस्ट्रेशन नंबर से सर्च करते हैं। यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर भर रहा है। जैसे रजिस्ट्रेशन नंबर देखिए मैं भर रहा है। रजिस्ट्रेशन नंबर भरने के रजिस्ट्रेशन नंबर भरने के बाद देखिए यहाँ आप अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर लीजिएगा। जो भी आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ है, जो भी आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ है वो फिल कर लीजिएगा। उसके बाद अपना चॉइस सिटी, जो सिटी दिए थे वो सिटी सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ कैप्चा फिल कर लीजिएगा। उसके बाद सर्च पे क्लिक कर दीजिएगा। देखिए जैसा कि यहाँ पर आ चुका है सेंटर का नाम। देखिए आप लोग दिखाते हैं एग्ज़ाम डेट 9/3/2020 को है। शिफ्ट जैसे इवनिंग है। उसके बाद एग्ज़ाम टाइम भी यहाँ दिया हुआ है, 4 बजे से 5 बजे PM में है शाम को। सिटी ऑफ एग्ज़ाम भी दिया हुआ है। जैसे जिसका जहाँ पर सिटी होता है अपना उस सिटी का चॉइस पूर्वक अपना दे देता है। तो इससे पता चल जाएगा आप लोगों को कि आप लोगों का सेंटर कहाँ हुआ। यहाँ देखिए फॉर एक्सेप्टेड लिखा रहा है। उसके बाद यहाँ पर देखिए, यह परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र नहीं है, यह केवल आपकी परीक्षा तारीख, पाली, समय और परीक्षा के शहर के लिए इत्यादि है। यहाँ पर जो आप लोगों का एडमिट कार्ड मतलब 9 तारीख को एग्ज़ाम है, 9/3/2020 को, और 5/3/2020 को आप लोगों का एडमिट कार्ड आ जाएगा। आप लोग प्रिंट कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, समझ गए होंगे। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। जैसे ही एडमिट कार्ड होगा जारी, मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बता दूँगा।